फ्रेंड्स आई एम पप्पू, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पप्पू हेल्थ में स्वागत है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ कम हो गया या थोड़ा सा भी आवाज़ नहीं आ रहा है तो आप अपने फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ को यहाँ पे फुल आवाज़ कैसे कर सकते हो, यानी पहले के जैसे कैसे बना सकते हो। आवाज़ बहुत सारे यहाँ पे बहुत वॉल्यूम आवाज़ यानी हाईलाइट आवाज़ में आएगा, तो आप कैसे ठीक कर सकते हो अपने फ़ोन में आवाज़ को। यानी आवाज़ अगर थोड़ा सा भी आपके फ़ोन में नहीं आता है या कम हो गया तो एकदम सही वीडियो पे क्लिक किया। इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आवाज़ कैसे बढ़ा सकते हो आप अपने फ़ोन में, तो एकदम सही वीडियो पे क्लिक है। सो फ्रेंड्स इस वीडियो को एंड तक बने रहना एंड वीडियो को थोड़ा सा स्किप मत करना। चलिए वीडियो को शुरू कर दे बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले यहाँ पे आवाज़ को बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन में यहाँ पे सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। ठीक है, आप यहाँ पे कोई भी सेटिंग्स को छेड़छाड़ कर दिए होंगे यहाँ पे, इसी कारण आपका यहाँ पे आवाज़ कम हो गया। सो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सेटिंग ऐप को ओपन कर देना है। ठीक है, सिंपली आपको बाय डिफॉल्ट ये सभी के फ़ोन में यहाँ होता ही है, तो सिंपली आपको यहाँ पे सेटिंग ऐप को ओपन कर देना। ठीक है, ओपन करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको फ़ोन में यहाँ पे क्लिक कर देना है। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे पहला सेटिंग्स ये है कि यहाँ पे देख सकते हो साउंड मोड यहाँ पे लिखा हुआ है। सो फ्रेंड्स सिंपली आपको साउंड मोड पे क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पे साउंड मोड पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो साइलेंट मोड में आपके फ़ोन में यहाँ पे सिलेक्ट होगा, तो सिंपली आपको यहाँ पे ऊपर वाले में रिंगिंग मोड में यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है, यहाँ पे सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ देख सकते हो एक सेटिंग जो कि यहाँ पे इनेबल हो चुका है, जो कि आपके फ़ोन में यहाँ पे कोई ठीक यहाँ पे ऑफ होगा यानी नीचे पे होगा यहाँ पे साइलेंट मोड में, तो इसे सिंपली रिंगिंग मोड में यहाँ पे कर देना है। ठीक है, मोड में करने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हो वैल्यूम यहाँ पे वैल्यूम लिखा हुआ है। सो फ्रेंड्स आपको इसे फुल कर देना है। ठीक है, सो फ्रेंड्स इसको फुल कर देना एंड रिंग टोन यहाँ पे देख सकते हो इसे भी फुल कर देना। ठीक है, ये अलार्म है, इसे फुल नहीं करोगे कोई बात नहीं, यहाँ पे चलेगा। ठीक है, यहाँ पे वॉल्यूम को यहाँ पे आवाज़ को बढ़ाने के लिए सिंपली इसे तीनों को यानी फुल कर देना। फुल करने के बाद यहाँ पे साउंड मोड भी यहाँ पे रिंगिंग वाले सिलेक्ट कर लेना। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो कि ऑन करना पड़ेगा। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो मोड साउंड यहाँ पे लिखा हुआ है। सो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो नीचे में सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। ठीक है, मोड साउंड पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। सो फ्रेंड्स आपके फ़ोन में यहाँ पे ये हो सकता है यहाँ पे ऑफ भी हो सकता है, बाय डिफॉल्ट ये सभी के फ़ोन में यहाँ पे ऑफ या ऑन भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे सिंपली इसे ऑन कर देना है। ठीक है, मैं यहाँ पे सारे के सारे बटन जो ऑन कर रहा हूँ वहाँ पे आपको सिंपली अपने फ़ोन में ऑन कर देना है। ठीक है, यहाँ पे स्क्रीनशॉट साउंड को भी ऑन कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे डिलेशन साउंड को भी ऑन कर लेते हैं एंड वाइब्रेशन एंड टच यहाँ पे नीचे वाले को ऑन कर लेना। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो तो टच साउंड है, इसे ऑफ ही रहने देते हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। सो फ्रेंड्स कुछ इस तरह से यहाँ पे तीनों सेटिंग्स को ऑन कर लेना। ठीक है, अपने फ़ोन में एंड इसके बाद यहाँ पे कॉल या गाना चलाओगे या कुछ भी अपने फ़ोन में यहाँ पे करोगे आवाज़ से रिलेटेड वाले, हम यहाँ पे बहुत सारे आवाज़ देखने को मिल जाएगा, मतलब पहले से अच्छा आवाज़ देखने को मिलेगा एंड आपको यहाँ पे ये सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी मिल गया होगा, या कुछ इस तरह से आप अपने फ़ोन में यहाँ पे आवाज़ को बढ़ा सकते हो। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद है, तो पसंद है वीडियो को एक लाइक कर देना, साथ में चैनल पहली बार आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।